कब्र से कुत्ते की आवाज आना। आज मैं आपको एक ऐसे शख्स का वाकया बताऊंगा। उसने एक ऐसी गलती की जिस पर कब्र का अजाब हुआ और वो कब्र में कुत्ता बन गया और उसकी कब्र से आज भी कुत्ते की भौंकने की आवाज आती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शब्बर मलिक और आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल यूपी मुस्लिम। अल्लाह कुरान में फरमाता है, खबरदार अल्लाह के बलियों को ना कोई खौफ है और ना कोई गम। दोस्तों, अल्लाह ताला ने वलियों को इतनी ताकत दी है, जो अल्लाह के सच्चे वली होते हैं वो हमारी तमाम परेशानियों को दूर कर सकते हैं। अल्लाह के वलियों के दरबार में जो भी मांगोगे वो आपको जरूर मिलेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के वली अपनी कब्रों में जिंदा हैं और अगर कोई शख्स वली अल्लाह की करामतों को इनकार करता है, वली अल्लाह को मुर्दा समझता है, तो उस शख्स ने कुरान का इनकार किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का इनकार किया। दोस्तों, जो शख्स भी अल्लाह के वलियों की शान में गुस्ताखी करता है तो अल्लाह ताला उस पर ऐसा अजाब करता है जिसे देखकर हमारी रूह कांप जाती है। दोस्तों, एक शख्स ने जब नवासाए रसूल हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की मज़ार पर जाकर बहुत गंदी हरकत की और हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु की शान में गुस्ताखी की। अल्लाह ताला ने उस शख्स पर एक ऐसा अजाब किया जिस अजाब से वो शख्स पागल हो गया और कुत्ते की तरह भौंक भौंक कर मर गया और आज भी उसकी कब्र से कुत्ते की भौंकने की आवाज आती है। इस वाक्य को बताने का मकसद सिर्फ यही है, जो लोग भी अल्लाह ताला के बलियों की शान में गुस्ताखी करते हैं और जो ये सोचते हैं कि अल्लाह के बली मर गए और मिट्टी में मिल गए, वो अपनी सोच को जल्द से जल्द बदल लें और अल्लाह ताला की बारगाह में सच्ची तौबा कर लें, वरना आपका भी यही अंजाम होगा। दोस्तों, अल्लाह ताला ने बलियों को इतनी ताकत दी है कि वो मरे हुए इंसान को भी दोबारा जिंदा कर सकते हैं और हमारी जिंदगी को बदल सकते हैं। अल्लाह के बलियों के दरबार में सच्चे दिल से मांगोगे, इंशाल्लाह आपकी जायज मुराद पूरी होगी। तो आपने इस वीडियो में जाना कि एक शख्स ने बहुत बड़ी गुस्ताखी की वलियों के बारगाह में जाकर, तो अल्लाह ताला ने उसे ऐसा अजाब दिया कि पूरी दुनिया याद रखेगी। तो आप कभी भी ऐसी गलती ना करें। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा और यूपी मुस्लिम चैनल पर पहली बार आए तो यूपी मुस्लिम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।